हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लाई हूँ इजी और मज़ेदार रेसिपी। आज मेरे हस्बैंड बोलने लगे मूंग का दाल बनाओ, तो मैंने मूंग के दाल को 1 घंटा भिगो दिए। कुकर में डाल दी, 1 कप पानी ऐड की, 1 सीटी लगने देंगे। पैन में ऑयल गर्म हो गया है। लाल मिर्च ऐड करेंगे, कड़ी पत्ता ऐड करेंगे, पचफोड़न ऐड करेंगे, 2 मिनट छोड़ेंगे। बारीक कटा हुआ प्याज, शिमला मिर्च, टमाटर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इसे 2 मिनट फ्राई करेंगे। उबला हुआ मूंग दाल ऐड करेंगे, फ्राई करेंगे। नमक ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे। अब रेडी हो गया सर्व करने के लिए। मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद आया, बहुत टेस्टी लगा। वो बोले रोज़ ऐसा ही दाल बनाना।